नमस्कार, मैं हूं आपके साथ उमा पाल और आप देख रहे हैं एमबी न्यूज भारत। आइए बढ़ते हैं आज की कुछ खास बड़ी खबरों की ओर। ढूंढिया में बारिश के साथ बिजली पोल गिरा। मावी क्षेत्र के ढूंढिया मेगा हाईवे पर बारिश के साथ 2 बिजली पोल गिरे जिसमें करंट आ रहा था। सूचना मिलते ही गांव के संदीप चौबिया ने पावर हाउस तुरंत फोन करके बिजली बंद करवाई, जिससे बड़ा हादसा होने से टल गया। लाइनमैन को सूचना कर हाईवे से दूर किया, जिससे आवागमन चालू किया गया। एमबी न्यूज भारत से मावली रिपोर्टर आजाद मुल्तानी की खास रिपोर्ट।